हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कॉन्सेप्ट क्लास। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर देखेंगे आपकी रेलवे की एग्जाम के लिए जो क्षेत्रमिति के जो क्वेश्चंस किस प्रकार के पूछे जा रहे हैं। मतलब एरिया से आपके हर एग्जाम में 1 से 2 क्वेश्चंस देखने को मिल रहा है। तो दोस्तों, आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम यहाँ पर क्षेत्रमिति के मतलब एरिया के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाली एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, तो आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम इन्हीं क्वेश्चंस के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम की या रेलवे की किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जल्दी से दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा, मैं जो भी रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम से रिलेटेड कुछ भी अपडेट्स दूंगा तो आपको क्या होगा कि उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमें अनअकैडमी पर फॉलो नहीं किया तो अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड करके आप हमें वहां पर सचिन सिलावट नाम से सर्च करके भी फॉलो कर सकते हो, जहां पर मैंने लास्ट 6 मंथ के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस को तो डिस्कशन किया और टॉपिक वाइज वीडियो भी अपलोड की, जिसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो वहां से जाकर भी आप उन्हें देख सकते हो। ये जो जितने भी क्वेश्चंस जो मैं आपको करा रहा हूँ एरिया मेंसुरेशन या क्षेत्रमिति के, तो यहाँ पर आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सिर्फ आयात की बात करेंगे। मतलब आयात से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस, मतलब जिस टाइप के कितने भी क्वेश्चंस बनते हैं वो सभी मैं आपको इस वीडियो में इस वीडियो में मैं आपके सामने डिस्कशन कर दूंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे आप लाइक जरूर करिएगा। अब यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या है कि एक आयात की लंबाई क्या है, 12 सेंटीमीटर है तथा चौड़ाई जो है वो 5 सेंटीमीटर है। तो इस आयात का आपको क्षेत्रफल, परिमाप और विकर्ण ज्ञात करना है। अब यहाँ पर देखिए, आयात से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे ना आपके एग्जाम में, अगर आपने ये वीडियो देख लिया तो आप किसी भी टाइप के क्वेश्चंस बनेंगे तो आप उन सभी क्वेश्चंस को 100% यहाँ पर सही करोगे। अब सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूँ कि आयत क्या होता है। तो देखिए, यहाँ पर एक ऐसी आकृति होती है आयत में जो आमने सामने की भुजाएं क्या होती है, समान होती है। जैसे ये वाली भुजा और ये वाली भुजा समान हो गई, और ये भुजा और ये भुजा क्या हो गई, समान हो गई। और यहाँ पर ये होता है, इसका क्या होता है, विकर्ण होता है। ये हो गया आपका विकर्ण, क्या हो गया, विकर्ण हो गया। उसके बाद यहाँ पर हम बात करें तो ये होती है लंबाई हो गई, या इसको मैं एल से डिनोट कर लूँ, क्या हो गई, लंबाई लेंथ हो गई। और ये हो गई इसकी चौड़ाई, बीट, ये क्या हो गई, इसकी चौड़ाई हो गई। अब आपको यहाँ पर पता है कि जब भी आयत से रिलेटेड क्वेश्चंस आपको देखने को मिले तो आपको यहाँ पर 3 फॉर्मूले मैं बता रहा हूँ, अगर वो आपको याद है तो आयत के कोई से भी टाइप के क्वेश्चंस तो आप उनको आसानी से सोल्व कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर कि आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, तो ये होता है L इंटू बी। ये आप लिखते चले जाइए या फिर आप नोट भी बना लीजिए, क्योंकि आपको इस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। क्षेत्रफल ये हो गया। उसके बाद आपका परिमाप होता है। परिमाप क्या होता है, यहाँ पर कोष्टक में 2L प्लस क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। मतलब 2 कोष्टक में L प्लस बी हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पर देखें तो विकर्ण क्या होता है, इसका विकर्ण होता है अंडर रूट में क्या होता है, L स्क्वायर प्लस क्या होता है, बी स्क्वायर। तो बस आपको यहाँ पर अगर आयत के किसी भी टाइप के क्वेश्चन देखने को मिले तो अगर आपको ये 3 फॉर्मूले याद है, क्षेत्रफल, परिमाप और विकर्ण, तो आप किसी भी टाइप के क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हो। यहाँ पर देखिए, मैंने क्वेश्चन में आपको इसलिए बोला कि क्षेत्रफल, परिमाप और विकर्ण ज्ञात कीजिए, क्योंकि यहाँ पर मैं एक ही क्वेश्चन में आपको 3 क्वेश्चन कवर करवा दूंगा। तो सबसे पहले अगर हम बात करें क्षेत्रफल की, तो यहाँ पर देखिए एल आपको पता है कितना है, 12 सेंटीमीटर है। तो यहाँ पर एल बराबर 12 सेंटीमीटर कर लीजिए और बी बराबर आप 5 कर लीजिए। ये तो बेसिक क्वेश्चन है। ये जो है आपको बेसिक क्वेश्चन भी पता होना चाहिए, क्योंकि आपके एग्जाम में इसी प्रकार के यहाँ पर हम बेसिक से लेके तो मॉडरेट मतलब हाई लेवल के क्वेश्चन तक भी मैं आपको यहाँ पर लेके जाऊंगा। यहाँ पर क्या बोला है कि एक आयत की लंबाई, तो एल आपको पता है कितना है, यहाँ पर 12 है। देन यहाँ पर आपके सामने बी पता है कितना है, 5 है। तो क्षेत्रफल कितना निकल के आ जाएगा, यहाँ से एरिया कितना निकल के आ जाएगा आयत का, तो 12 पंजे कितना हो जाएगा, यहाँ पर 60 सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा। क्षेत्रफल काय में आता है, स्क्वायर में आता है, इतना ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगर आपसे परिमाप पूछा जाता है तो परिमाप भी आप ज्ञात कर सकते हो। परिमाप क्या होता है, 2L प्लस बी। तो L की वैल्यू आपको पता है कितनी है, 12 है, प्लस कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा। तो 12 और 5 कितना हो जाएगा, 17। 17 गुणे 2 कितना हो जाएगा, 34। और ये सेंटीमीटर में आता है, ध्यान रखिएगा आप। उसके बाद विकर्ण की बात करें तो विकर्ण का भी फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया है। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट वैल्यू पुट कर रहा हूँ। तो L मतलब 12 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, यहाँ पर 144 हो जाएगा, प्लस यहाँ पर 5 का स्क्वायर कितना हो जाएगा, 25। तो इन दोनों को जोड़ोगे 144 और 25 कितना आएगा, 169। तो यहाँ पर अंडर रूट कितना हो जाएगा, 169। तो 169 किसका होता है, तो 13 का स्क्वायर होता है ये। तो कितना आ जाएगा, यहाँ पर विकर्ण की जो लंबाई आ जाएगी, जो हमने विकर्ण है इसकी लंबाई कितनी हो जाएगी आपकी, 13 सेंटीमीटर। तो देखिए, अगर आपको ये फॉर्मूले याद है तो आपको यहाँ पर कुछ भी पूछा जाए, क्षेत्रफल हो गया, परिमाप हो गया, विकर्ण हो गया, तो आप इन सभी को ज्ञात कर सकते हो। तो देखिए, इस टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे एग्जाम में। तो इस वीडियो, अगर ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो मैं आपको एक बार बोल रहा हूँ कि इस वीडियो को आप लाइक जरूर करिएगा। तो यहाँ पर क्षेत्रफल कितना हो गया, 60 सेंटीमीटर स्क्वायर हो गया। उसके बाद परिमाप 34 सेंटीमीटर हो गया और विकर्ण कितना हो गया, 13 सेंटीमीटर इज राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन भी यहाँ पर क्या है, आपको मैं एक बार बताता हूँ कि इस वीडियो में पर्टिकुलर में सिर्फ मैं आयत के क्वेश्चंस की बात करूंगा। इसके बाद वाले जो मैं टोटल 5 पार्ट लेके आऊंगा इसमें, जिसमें पहला पार्ट तो ये आयत का हो जाएगा, फिर वर्ग का हो जाएगा, वृत्त का हो जाएगा, त्रिभुज का हो जाएगा और चतुर्भुज का हो जाएगा, जिसमें आपके 5 वीडियो में, मतलब ये 10 से 15 मिनट की वीडियो है। मतलब अगर टोटल हम वीडियो की बात करें तो 1 घंटे का वीडियो होगा। अगर ये आप पूरा देख लेते हो, मतलब 5 पार्ट लेकर आऊंगा मैं इसमें, ये पार्ट फर्स्ट अगर आप ध्यान रखिएगा तो यहां पर होगा, तो मैं आज के दिन 5 ही पार्ट्स लेकर आ दूंगा। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में सिर्फ हम आयत के क्वेश्चंस की बात करेंगे। तो यहां पर अगला क्वेश्चन क्या है कि एक आयत की लंबाई इसकी चौड़ाई से 1 सेंटीमीटर अधिक है। मतलब क्या है कि एक आयत की लंबाई जो है, लेंथ जो है वो बीट से 1 सेंटीमीटर अधिक है। इसका जो परिमाप है, पेरीमीटर है, वो कितना है, 14 सेंटीमीटर है। तो आयत का क्षेत्रफल आपको क्या करना है, यहाँ पर ज्ञात करना है। देखिए मैं यहाँ पर आपसे बना देता हूँ, बता देता हूँ आपको आयत कौन सा होता है। ये हो गया आयत, इसकी आमने सामने की भुजा हो गई, ये आमने सामने की भुजा, ये क्या हो गया, विकर्ण, और ये हो गई इसकी लेंथ हो गई, और ये क्या हो गई, इसकी बीट हो गई। अब देखिए यहाँ पर बोला है कि लंबाई जो है इसकी चौड़ाई से 1 सेंटीमीटर अधिक है। अगर यहाँ पर देखिए, अगर मैं चौड़ाई को x मान लेता हूँ तो लंबाई कितनी हो जाएगी, यहाँ पर x+1 हो जाएगी, क्योंकि 1 सेंटीमीटर क्या है, ज्यादा है। तो बोला क्या है कि परिमाप क्या है यहाँ पर, 14 सेंटीमीटर है। मतलब आपके सामने पेरीमीटर परिमाप दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, परिमाप आपको गिवन है 14 सेंटीमीटर। तो आपको क्षेत्रफल क्या करना है, यहाँ पर फाइंड करना है। अब आपको अगर फॉर्मूला याद है तो आप इस क्वेश्चन को जल्दी से सोल्व कर पाओगे। अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो आप इसमें कुछ जुगाड़ उगाड़ कुछ भी नहीं लगा सकते यहाँ पर। तो सबसे पहले आपको परिमाप दिया है तो परिमाप लिख लीजिए। तो परिमाप का मैंने आपको फॉर्मूला बताया है, परिमाप बराबर होता है 2 कोष्टक में हो जाता है L+B। तो परिमाप के बराबर में परिमाप रख दीजिए तो कितना हो जाएगा, 14 बराबर 2 हो जाएगा। उसके बाद देखिए L की वैल्यू क्या है, यहाँ पर कोष्टक में कर लीजिए x+1 प्लस B की वैल्यू क्या है, यहाँ पर x है। तो यहाँ पर आपको क्या होगा कि x की वैल्यू निकल के आ जाएगी, और x की वैल्यू आएगी तो आप लेंथ में रख दोगे और बीट में रख दोगे तो आपकी लंबाई और चौड़ाई आ जाएगी। तो आप क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए 2 से मैं कैंसिल कर लूँ तो कितनी वैल्यू निकल के आएगी, 7 आएगी, बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पर x+x, 2x प्लस क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा। तो 1 इधर आएगा तो क्या होगा, माइनस होगा, तो कितनी वैल्यू आएगी, 2x बराबर कितना हो जाएगा, 6। तो x की वैल्यू कितनी निकल के आएगी, यहाँ से x बराबर निकल के आ जाएगा आपका 3। इतना तो आपको समझ में आ गया। अब आपको देखिए x की वैल्यू अगर मैं यहाँ पर रख दूँ तो L कितना हो जाएगा, देखिए 3+1 कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा। उसके बाद x की वैल्यू में यहाँ पर रख दूँ तो कितनी हो गया, 3। अब आपको पता है यहाँ पर कि क्षेत्रफल ज्ञात करना है आपको। तो क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए L × B चाहिए। तो आपके पास L भी पर्टिकुलर है, कितना है, 4 है, और B भी आपके पास है 3। तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा यहाँ पर, 12 सेंटीमीटर स्क्वायर। यहाँ पर आपको देखना पड़ता है कि वैल्यू सेंटीमीटर में दी है या मीटर में दी है। तो क्षेत्रफल कितना हो जाएगा यहाँ से, 12 सेंटीमीटर स्क्वायर इस राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एक आयत का परिमाप 480 मीटर है तथा इनकी लंबाई तथा चौड़ाई का अनुपात कितना है, 5:3 हो। तो आयत का आपको यहाँ पर क्या ज्ञात करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। देखिए यहाँ पर भी आपको परिमाप गिवन है, और यहाँ पर क्या बोला है कि आपको लंबाई और चौड़ाई के क्या दे दिए, यहाँ पर रेशियो दे दिए। मतलब अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो ये हो गई इसकी लेंथ हो गई, और ये क्या हो गई, इसकी बीट हो गई है। तो ये आमने सामने की भुजा यहाँ पर भी समान हो गई। अब यहाँ पर आपको बोला है कि लेंथ जो है वो 5 के रेशियो में, तो इसको हम 5x मान लेते हैं, और इसको चौड़ाई को क्या मान लेते हैं, 3x मान लेते हैं। जैसे आपको क्वेश्चन में बोला है तो आपने x मान लिया। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको परिमाप बराबर गिवन है कितना है, 480। तो परिमाप के बराबर में हो जाएगा 480। तो आपको यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, परिमाप इस बार भी गिवन है और क्षेत्रफल आपसे पूछ लिया है। मतलब ये क्या एक तरीके से सेम टाइप का क्वेश्चन हो गया। तो परिमाप के बराबर में आप डायरेक्ट परिमाप रख दिए। तो यहाँ पर क्या होगा, 480 हो जाएगा। देन परिमाप क्या होता है, 2L+B। तो L आपको पता है यहाँ पर क्या है, 5x है, प्लस कितना हो जाएगा, 3x है। बस आपको इसी तरीके से एग्जाम में भी क्वेश्चन को सोल्व करना है। तो यहाँ पर क्या होगा, 240 बराबर कितना हो जाएगा, देखिए 5 और 3 8x। तो देखिए 8 से कैंसिल करेंगे तो कितनी आएगी, x की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से 30। अब x की वैल्यू 30 आ गई तो देखिए यहाँ पर 5 × 30 कितना हो जाएगा, यहाँ पर 150 मीटर लेंथ हो जाएगी। उसके बाद यहाँ पर 3 × 30 कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 90। तो बस आपको क्षेत्रफल ज्ञात करना है ना। तो देखिए क्षेत्रफल बराबर L × B। तो L कितना है आपका, 150 गुणे कितना हो जाएगा, 90 बस। तो देखिए 15 में कितना होता है, 135 और 00 लिख लीजिए 1 2। तो कितना आ गया, मीटर में है ना ये, तो मीटर स्क्वायर कर लीजिए। सेंटीमीटर में हो तो सेंटीमीटर स्क्वायर कर लीजिए। तो देखिए अगर आपको इस टाइप के क्वेश्चंस को करने का तरीका पता है, फॉर्मूले पता है, तो आप इस टाइप के क्वेश्चंस को विद इन 15 से 20 सेकंड में कर सकते हो। आपको देखने में लग रहा हो वो तो मैं आपको अभी बता रहा हूँ, इसलिए मुझे समय लग रहा है। अदरवाइज मुझे खुद से करना होता है। इससे तो मैं डायरेक्ट क्या करता हूँ यहाँ पर कि 480 के बराबर में यहाँ पर रख देता है 2 कोष्टक में क्या करता है यहाँ पर 5x और 3x बराबर कितना हो जाता है 8x। यहाँ से करके इसको सोल्व करता तो क्या होता है 8 2 16, 16 से मैं कैंसिल करता तो x की वैल्यू कितनी आती 30, और इसी x की वैल्यू यहाँ पर पुट करता और इस क्वेश्चन को मैं
विद इन 10 से 15 सेकंड में इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हो। तो अगर आपकी स्पीड अच्छी है तो इस टाइप के क्वेश्चन को आप बहुत ही जल्दी और आसानी से इस टाइप के क्वेश्चन को आप सोल्व कर सकते हो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा कि 13,500 मीटर स्क्वायर क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एक आयत की लंबाई में 10% की वृद्धि कर दी जाए तथा चौड़ाई में 10% की कमी कर दिया। इस टाइप के क्वेश्चंस तो आपके एग्जाम में ऑलरेडी पूछे भी जा चुके हैं। तो इस टाइप के क्वेश्चंस तो एटलीस्ट आप देख लीजिए कि एक आयत की लंबाई में 10% की वृद्धि कर दिया था, चौड़ाई में 10% की कमी कर दी जाए तो आयत के क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ये आपको यहाँ पर फाइंड करना है। तो देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर इस टाइप के क्वेश्चंस को सोल्व करने का मैं आपको एक ही तरीका बताता हूँ हमेशा कि वृद्धि बोले तो आपको क्या करना है, जैसे 10% की वृद्धि बोला है और नेक्स्ट क्या बोला है कि 10% की कमी बोला है, तो वृद्धि होगा तो 100 में जोड़ेंगे, कमी होगा तो 100 में से माइनस करेंगे, बस ये आपको ध्यान रखना है। तो पहले केस में क्या हो रहा है, 10% की वृद्धि हो रहा है तो 110% हटेगा तो डिवाइस में कितना हो जाएगा 100 मल्टीप्लाई। नेक्स्ट में क्या हो रहा है 10% की कमी तो 100 में से माइनस कर लिए 90/100, बस देखिए 2 0 से 2 0, 2 1 0 से 1 0, 1 0 से 1 0, 11 गुणे 9 कितना आ जाएगा यहाँ पर 99। तो पहले था 100 अब होगा 99। तो आंसर क्या निकल के आएगा, कितने परसेंट की कमी हो जाएगी आयत के क्षेत्रफल में, तो 1% की क्या हो जाएगी यहाँ से कमी हो जाएगी। तो दोस्तों ये आयत से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे वो इसी टाइप के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम यहाँ पर सिर्फ इतने ही क्वेश्चंस को देखेंगे, क्योंकि अगर आपको पता है कि सिर्फ आपको फॉर्मूले अच्छे से याद है तो आप किसी भी टाइप के क्वेश्चंस को आयत में कर सकते हो। और आपको किस तरीके से सोल्व करना है वो मैं डेफिनेटली आपको बता चुका हूं कि आपको आयत के क्वेश्चंस को किस तरीके से सोल्व करना है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज से लाइक करिएगा, क्योंकि इसके बाद जो है मैं व्रत का लेकर आऊंगा पर्टिकुलर वीडियो, वर्ग का भी लेकर आऊंगा, त्रिभुज में तीनों ही त्रिभुज ले आऊंगा, उसके बाद सम चतुर्भुज में भी सारे ही टाइप के मैं क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कशन करता चला जाऊंगा। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप लाइक करिए, और आपकी कोई भी प्रॉब्लम है और अगर आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करके बताना कि इसका नेक्स्ट पार्ट जो है वो मुझे बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए। तो दोस्तों आई थिंक मुझे लगता है कि वीडियो आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया हुआ है, उसे दबा दीजिए और बेल आइकन नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। इससे क्या होगा, मैं जो भी वीडियो अपलोड करूंगा उसके सभी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। थैंक यू।